Slam for kids, for kids. आओ बच्चों, slam for kids, for kids. आओ बच्चों, सीखे इसके, सीखे इसके, slam for kids. अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद फऔज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम प्रिय सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व असहाबिका या हबीब अल्लाह व अला आलिका व असहाबिका या हबीब अल्लाह सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व असहाबिका या नूर अल्लाह व अला आलिका व असहाबिका या नूर अल्लाह प्यार बच्चों और किड्स मदनी नाज़रीन एक बार फिर हम आपके सामने प्रोग्राम लेकर हाजिर हैं जिसका नाम है इस्लाम फॉर किड्स। हम आपको अपने प्रोग्राम इस्लाम फॉर किड्स में खुशामदीद कहते हैं, वेलकम कहते हैं, मरहबा कहते हैं। प्यारे बच्चों हमारे इस प्रोग्राम में होते हैं कुछ इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव सेगमेंट। तो प्यारे बच्चों आइए अपने इस प्यारे से प्रोग्राम का आगाज करते हैं दुरूद पाक की फजीलत से। फरमाने आखिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है जिसने मुझ पर एक बार दुरूद पाक पढ़ा अल्लाह पाक उस पर 10 रहमतें भेजता है। सल्लल्लाहु अलैहि हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। प्यारे बच्चों अपने पहले से अपनी जान बढ़ने से पहले आज का सवाल मैं देता हूँ। आज का सवाल है सूरह इख़लास कौन से पारे में है। सवाल दोबारा दोहरा देता हूँ, सवाल है सूरह इख़लास कौन से पारे में है, आपने इसका जवाब देना है। प्यारे बच्चों आप बढ़ेंगे हम अपने पहले से अपनी जानिब। इसका नाम है मदरसत मदीना ऑनलाइन। Slam for kids, for kids. Slam for kids. Slam for kids. बच्चों हम आगे अपने सेगमेंट पहले सेगमेंट जाने जिसका नाम है मदरसत मदीना ऑनलाइन। हमारे साथ मौजूद हैं कारी साहब। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। व अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं कारी साहब? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। आप कैसे हैं प्यारे जाजान भाई? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। जी कारी साहब। जी हाँ प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन आप सबको भी अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته كيف حالكم الحمد لله رب العالمين على كل حال جی ہاں پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین ایک بار پھر حاضر ہوئے ہیں مدرسۃ المدینہ آن لائن اسلام فار کڈز کا بڑا ہی پیارا سیگمنٹ ہے کیوں نہ ہو کیونکہ اس میں اللہ تبارک و تعالی کا پاک کلام پڑھایا جاتا ہے قرآن مجید کی تلاوت سکھائی جاتی ہے قرآن پاک کو تجوید و قرات کے مطابق سکھایا جاتا ہے سمجھایا جاتا ہے پڑھایا جاتا ہے تو مدنی چینل کے ناظرین آپ بھی اگر ہمارے ساتھ رہیں گے تو انشاءاللہ عز و جل ایک وقت آئے گا کہ آپ بھی اچھے انداز سے حدر اور ترتیل کے ساتھ قرآن پاک پڑھنا سیکھ جائیں گے جی ہاں اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی وسلم ارشاد فرماتے ہیں ان اللہ یحب ان یقرأ القرآن کما انزل کہ بے شک اللہ تبارک و تعالی اس بات کو پسند فرماتا ہے قرآن پاک اسی طرح پڑھا جائے جس طرح نازل کیا گیا ہے اور قرآن پاک نازل کیسے ہوا ہے تجوید کے ساتھ تو ہم نے پڑھنا کیسے تجوید کے ساتھ تجوید کے ساتھ ہی پڑھنا ہے تجوید کے ساتھ ہی سمجھنا بھی ہے جی ہاں اچھا تجوید کس کو کہتے ہیں یہاں موجود بچوں میں سے پوچھ لیتے ہیں اگر آپ بتانا چاہتے ہیں مدنی چینل کے ناظرین کے تجوید کے لغوی معنی کیا ہیں اصطلاحی معنی کیا ہیں تو آپ بھی بتا سکتے ہیں تو یہاں موجود بچے بتانے جا رہے ہیں کہ تجوید کے لغوی معنی کیا ہیں جی ہم پوچھتے ہیں سائم بھائی سے سائم بھائی بتائیے سورج کرنا سنوارنا بنانا نکھارنا سنوارنا ماشاءاللہ جی ہاں تجوید کے لغوی معنی ہے خوبصورت کرنا سنوارنا بنانا نکھارنا عمدہ کرنا اچھا کرنا اچھا کوئی بھی ایک آپ نے کہہ دیا تو آپ کے تجوید کے لغوی معنی آپ نے صحیح بتا دیے تو یہ سارے معنی اس میں آتے ہیں جی اور اس کے اصطلاحی معنی یہ کون بتائیں گے یہ ہم پوچھتے ہیں پھر سائم بھائی نے ہاتھ کھڑا کر لیا جی سائم بھائی پھر بتا دیجیے لفظ کو اپنے مخرج اور تمام صفات کے ساتھ ادا کرنا جی ہاں ہر حرف کو اس کے صحیح مخرج اور تمام صفات کے ساتھ ادا کرنا یہ اس کے اصطلاحی معنی ہے تجوید کے یعنی حرف کو کیا کرنا ہے ایک تو اس کے صحیح مخرج سے ادا کرنا ہے اب مثال کے طور پر رال اور جیسے رال اور وہ ادا کرتے ہیں مخرج تو ایک ہی ہے اب اس کی صفات جدا ہوتی ہیں تو صفات کے ساتھ پڑھیں گے تو وہ حرف صحیح رہے گا اسی طرح تا اور تو ان کی بھی مخرج ایک ہوتا ہے صفات جدا ہوتی ہیں تو ان کو بھی ادا کریں گے تو صحیح ہوگا اسی طرح حمزہ اور عین ان کا تو مخرج ہی الگ ہے اب اگر عین کو حمزہ کر دیں یا حمزہ کو عین کر دیں تو مخرج غلط ہو جائے گا خرابی پیدا ہو جائے گی تو کیا کرنا ہے
हर्फ को उसके सही मखरज से पढ़ना है और फिर उसकी सिफात के साथ अदा करना है, तो इंशाल्लाह आप तजवीज़ से पढ़ने में कामयाब हो जाएंगे। कुरान पाक को अच्छे अंदाज से पढ़ना है और इसी तरह आगे बढ़ना है। जी हाँ प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, मदरसा मदीना ऑनलाइन के 5 मरहले होते हैं। पहला मरहला होता है तवज्जो के साथ सुनना, दूसरा मरहला होता है तवज्जो के साथ समझना, तीसरा मरहला होता है तवज्जो के साथ पढ़ना, चौथा मरहला होता है तवज्जो के साथ सुनाना, सुनाना, पांचवा मरहला होता है तवज्जो के साथ हदर और तर्तील के साथ पढ़ना, हदर और तर्तील के साथ पढ़ना। हदर किसको कहते हैं ये बताएंगे हमारे उबैद भाई। हदर किसको कहते हैं उबैद भाई, जरा बताइए। जिस तरह हफ्तावार इज्तिमा से पहले तिलावत शुरू होती है। जी हाँ, हफ्तावार इज्तिमा से पहले जैसे कि स्पीड के साथ कुरान पाक सूरह मुल्क पढ़ी जाती है, और क्या कहते हैं हदर कहते हैं, एक तो स्पीड के साथ पढ़ना, स्पीड के साथ कैसा पढ़ना जैसे तरावी में पढ़ते हैं, मगर उसमें कवायद व तजवीद का ख़ास ख्याल रखना है। यानी कवायद व तजवीद बिगड़ गए और फिर आप स्पीड से पढ़ रहे हैं तो ये गलत हो जाएगा। तो तजवीद के साथ पढ़ना है और कवायद व तजवीद को नहीं बिगाड़ना, फिर स्पीड के साथ पढ़ते हैं तो ये हदर कहलाता है। और तर्तील कहते हैं, तर्तील पूछते हैं हम हमज़ा भाई से। हमज़ा भाई तर्तील किसे कहते हैं ज़रा बताइए। जैसे महाफिलों में और मदनी मुजाकरे में पढ़ा जाता है। जी जी हाँ, जैसे महाफिलों में कुरान पाक को ठहर ठहर कर पढ़ते हैं, या मदनी मुजाकरे से कबल जो कुरान पाक की तिलावत होती है वो भी ऐसे ही तर्तील के साथ होती है ठहर ठहर कर। और हमारे इस प्रोग्राम में जो आखिरी मरहला होता है वो हदर भी होती है और तर्तील भी होती है। आखिरी मरहले में आखिरी जो किरात होती है वो तर्तील के साथ होती है, उससे कबल हदर के साथ होती है। तो हदर में भी पढ़ना है, तर्तील में भी पढ़ना है, तो हमारे साथ रहना है, सीखना है, समझना है और इसी तरह आगे बढ़ते चले जाना है। प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, आज हम सूरह मुज़म्मिल की आयत नंबर 16, आयत नंबर 16 कौन सी आयत पढ़ेंगे आज? आयत नंबर 16। जी हाँ, आयत नंबर 16 को पहले तवज्जो के साथ समाअत फरमाइए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا سبحان الله ما شاء الله। प्यारे बच्चों अब वक्त हुआ है अपने अगले मरहले जाने पढ़ने का, मगर उससे पहले आइए आज का सवाल मैं दोबारा दोहरा देता हूँ। आज का सवाल है सूरह इख़लास कौन से पारे में है, आपने इसका जवाब देना है। प्यारे बच्चों अब बढ़ेंगे हम अपने अगले मरहले की जानिब, इसका नाम है तवज्जो के साथ समझना। जी कर साहब। जी हाँ प्यारे बच्चों और मंदिर चलेंगे नाज़रीन, तवज्जो के साथ अल्हम्दुलिल्लाह आयत नंबर 16 सूरह मुज़म्मिल की आयत नंबर 16 को आपने सुना, तो अब इसको समझना भी है। एक मरतबा हम पढ़ेंगे भी, अच्छे अंदाज से पढ़ने की कोशिश करनी है, और फिर एक से दो मरतबा भी पढ़ लेते हैं, बाद मरतबा गलती हो जाती है, दो मरतबा भी पढ़ लेते हैं, तीन मरतबा भी पढ़ लेते हैं, तो गलती नहीं करनी, ठीक है, कोशिश करना है अच्छे अंदाज से। और आपने भी दोहराना है, साथ साथ आप भी दोहरा लेंगे, फिर आप हमारे साथ अच्छे अंदाज से सुनाने के लिए कॉल्स भी कर पाएंगे। जब आप देखेंगे कि आपने अच्छे अंदाज से पढ़ लिया और तलफ़ुज़ की अदायगी कर ली, तो फिर आपका दिल होगा कि हाँ अब मैं सुना सकता हूँ। तो आपने हमारे साथ रहना है, और जब आप साथ रहेंगे, एक एक हर्फ को समझ लेंगे, आयत को पढ़ लेंगे अच्छे अंदाज से, तो फिर एक वक्त आएगा आप सुनाने वाले भी बन जाएंगे। तो इस कुरान पाक की आयत को पढ़ना है, जब कुरान पाक पढ़ना है उससे पहले तआव्वुज़ और तस्मिया भी पढ़ना है। मेरे साथ मिलकर अच्छे अंदाज से पढ़िएगा। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم। अच्छा एक बच्चे की आवाज आई, أعوذ زاني زال क्या है ये أعوذ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا
فَعَصَى فِرْعَوْنُ الرَّسُولَ فَأَخَذْنَاهُ أَخْذًا وَبِيلًا فَعَصَى فِرْعَوْنُ الرَّسُولَ فَأَخَذْنَاهُ أَخْذًا وَبِيلًا. अच्छा किसी बच्चे ने पिछली मरतबा फिरऊन नर रसूल पढ़ा, फिरऊन नुर रसूल है, क्या है नून पर पेश, एक मतलब फिर अच्छे तरीके से दोहराते हैं. अब आपने बेहतर पढ़ा और अच्छे अंदाज से, अच्छा बुलंद आवाज से, थोड़ा बुलंद आवाज से पढ़ेंगे तो और तलफ्फुज़ आपके अच्छे हो जाएंगे. فَعَصَى فِرْعَوْنُ الرَّسُولَ فَأَخَذْنَاهُ أَخْذًا وَبِيلًا فَعَصَى فِرْعَوْنُ الرَّسُولَ فَأَخَذْنَاهُ أَخْذًا وَبِيلًا. माशाल्लाह माशाल्लाह. अब बढ़ते हैं इसके पहले हर्फ की तरफ. टीम ए और टीम बी तैयार हो जाएं. टीम ए में है साइम भाई और हैं शाहजैन भाई, और टीम बी में है आफ्ताब भाई और मोहम्मद मन्नान भाई. तैयार हैं आप लोग? मुकाबला हो जाए. कल का मुकाबला कौन जीता? टीम ए बी? बी. जब आप ए, अभी आप ए की तरफ बैठे हुए, कल बी की तरफ बैठे हुए थे ना, तो आप जीत गए थे. आज आप ए की तरफ बैठे, देखते हैं आज आप जीतते हैं या हमारे मन्नान भाई वाली टीम जीतती है. मुकाबला सख्त है, जवाब देने हैं शाहजैन ने भी देने हैं और आफ्ताब भाई ने भी देने हैं. ठीक है, कोशिश करना है कि आपने भी कुछ ना कुछ जवाब देने हैं, कुछ आपसे भी पूछे जाएंगे, इजी पूछे जाएंगे. तो पहला हर्फ है फा. फा का मखरज क्या है? टीम ए बताएगी. ऊपर के दांतों और किनारे और निचले होंठ के तर हिस्से से. जी, ऊपर के दांतों के किनारे और नीचे होंठ के तर हिस्से से फा अदा होता है. अच्छा फा किन हरूफ से ताल्लुक रखता है आप नहीं बताएंगे, शाहजैन भाई बताएंगे. किन हरूफ से ताल्लुक रखता है? हरूफ़ शफ़विया से ताल्लुक रखता है. माशाल्लाह सुभानअल्लाह. देखें आपने भी हिम्मत की और आपने भी आधा जवाब आपने दे दिया, आधा जवाब हमारे साईं भाई ने दे दिया और आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त हो गया है. 10 पॉइंट हासिल कर लिए हैं. और टीम बी, अब आपका नंबर है आइन. बहुत ही ईजी हर्फ है. हम पूछेंगे आफ्ताब भाई से. अच्छा आफ्ताब भाई किस हाथ से लेना है? हमने कौन से हाथ से लेना है देना है? कौन सा सीधा, कौन सा है ये वाला? देख लो कौन सा है सीधा, ये वाला तो नहीं है ना. अच्छा गलती से भी इससे नहीं लेंगे, कोशिश करें. किससे लेंगे? इससे, इससे लेना, इसी से देना है ना. आदत बनाएंगे ना तो आदत बनती चली जाएगी. आदत नहीं बनाएंगे तो फिर क्या होगा? आदत नहीं बनेगी. आदत बनाने से आती है. ठीक है, मन जद्दा वजदा, जो कोशिश करता है वो पा लेता है. तो ये भी आप कोशिश करेंगे कि नहीं मैंने सीधे हाथ से ही देना है, वो सामने वाला उल्टे से लेगा मैं नहीं दूंगा, है ना. फिर क्या करें मन्नान भाई, आपने भी नहीं देना. जैसे कोई भी सीधे हाथ से ले रहे हैं, अच्छा हाँ सीधे से ले रहे हैं, ठीक है दे देते. उल्टे से सीधे हाथ से लेने भाई, सीधे हाथ से. ठीक है, आपने भी ऐसे ही करना है, कोशिश करनी है. जी आफ्ताब भाई बताइए, आइन की अदायगी कहाँ से होती है? दरमियान वाले हिस्से से. हलक के दरमियान वाले हिस्से से. अच्छा हलक के दरमियान वाले हिस्से से कितने हरूफ अदा होते हैं? कौन कौन से? और आपने जवाब दुरुस्त दे दिया, सुभान अल्लाह. अच्छा ये किन हरूफ से ताल्लुक रखता है आइन? हरूफ हल्किया. हरूफ हल्किया. शाहजैन बता तो नहीं रहे, मोहम्मद मन्नान भाई हैं, मदद तो नहीं कर रहे अपने साथी की? कर सकते हैं मगर अभी नहीं, कभी कभी जो है, जब तक पहले कोशिश करें, देखें कि वो खुद बताए ना, तो इससे क्या होगा उनके अंदर भी खुद एतमादी पैदा होगी और वो भी बताने के वाले बन जाएंगे. माशाल्लाह. और आपका जवाब दुरुस्त हो चुका है. 10 पॉइंट आपने भी हासिल कर लिए हैं. मुकाबला अभी बराबर जा रहा है. अभी तो एक एक सवाल हुआ है, अभी आगे सवाल होंगे तो पता चलेगा. जी दूसरा सवाल है हमारे टीम ए से, बताइए सौद का मखरज क्या है और सौद कहाँ से अदा होता है, किन रूप से ताल्लुक रखता है? जबान की नोक और दोनों दांतों के अंदरूनी किनार से. सोच लें. सोच लिया? सोच के बता दिया है या ऐसे ही बता दिया? सोच के बताए. हम इधर चले जाएं, टीम बी की तरफ चले जाएं. अच्छा किन हरूफ से ताल्लुक रखता है? हरूफ सफीरिया. और मखरज के लिहाज से? असलिया. हरूफ असलिया. और सिफत के लिहाज से? हरूफ सफीरिया. अच्छा कितने हरूफ यहाँ से अदा होते हैं? तीन. कौन कौन से? सौद ज़ा सीन. सौद ज़ा सीन. माशाल्लाह माशाल्लाह. और आपने जवाब दुरुस्त दे दिया है बिल्कुल, सुभानअल्लाह. और 10 पॉइंट हासिल कर लिए. अच्छा ये बताइए हरकात और खड़ी हरकात में क्या फ़र्क है, ये बताएंगे हमारे टीम बी. हरकात को एक अलिफ यानी दो हरकात के बराबर खींच के पढ़ते हैं. और हरकात को एक अलिफ दो हरकात के बराबर बगैर खींचे बगैर झटका दिए मारूफ पढ़ते हैं. और खड़ी हरकात को एक
एक अलिफ यानी दो हरकात के बराबर कैंत के। सोच लें, अभी भी आपके पास टाइम है। जी सोच लिया। सोच लिया जी। हरकात को एक अलिफ खींचते हैं या बगैर खींचे? बगैर खींचे, बगैर झटका दिए मारू पड़ते हैं। और खड़ी हरकात को कितना खींचते हैं? एक अलिफ यानी दो हरकात के बराबर। सोच लिया जी। जवाब, हम टीम बी की तरफ चले जाएं? जी चले। आपका जवाब दुरुस्त हो गया है, सुभान अल्लाह। प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, हरकात को हरकात, खड़ी हरकात नहीं, हरकात को बगैर खींचे बगैर झटका दिए मारूफ अदा करते हैं। अच्छा, मारूफ क्या है और मजहूल क्या है ये कौन बताएगा? जो ये बताएगा 10 पॉइंट हासिल करेगा। मारूफ और मजहूल क्या है? चलें, टीम ए बी दोनों बताना चाहें दोनों बता सकते हैं। आपने 10 पॉइंट हासिल किया। ये सवाल तो ऐसा ही है बस, कि आप दोनों टीमों में से जो बताना चाहें। एक्स्ट्रा सवाल है जी, एक्स्ट्रा पुर, जैसे एक्स्ट्रा पुर होते हैं। चलें, हाँ चलें, ये बताना चाह रहे हैं साइम भाई। जी साइम भाई, बताइए। लहजे में पढ़ना, अरबी लहजे में पढ़ना, पढ़ना क्या कहलाता है? मारूफ। मारूफ अरबी लहजे में पढ़ना, अरबी लहजे के मुताबिक पढ़ना, ये मारूफ है। अच्छा, और अरबी के खिलाफ पढ़ना क्या है? मजहूल। मजहूल है, सुभान अल्लाह। जवाब दे, दुरुस्त दे दिया है, 10 पॉइंट हासिल कर लिए हैं। अरबी तरीके के मुताबिक पढ़ना, अरबी लहजे में पढ़ना, ये मारूफ पढ़ना कहलाता है, और अरबी के खिलाफ पढ़ना ये मजहूल कहलाता है। माशाल्लाह, 10 पॉइंट आपने ऐसे ही हासिल कर लिए। ये तो सवाल अब आपसे वैसे करना है, ये तो ऐसे ही दोनों टीमों से साथ, कोई भी बताना चाहे तो टीम बता सकते हैं। जी अब आपसे फिर सवाल है, कितने पॉइंट हो गए आपके? 30 और इधर कितने? 20। फिर आपसे सवाल है टीम ए, ऐसा सवाल फिर आएगा, फिर एक सवाल आएगा, तैयार रहिएगा आप लोग। जी ये बताइए, फासा, फासा की बात है फिरऔनुर रसूल। फिरऔनुर रसूल में रा साकिन से पहले जेर आ जाए तो क्या होता है? बारीक पढ़ेंगे। रा बारीक, शाहज़ैन भाई है माशाल्लाह। अब रा का मखरज भी बताइए, रा कहाँ से अदा होता है? आपको नहीं आ रहा, पर आपने आधा जवाब बता दिया। आप आधा, आपके जबान का किनारा, मकाबिल का तालू, जबान का किनारा, जबान की नोक, जबान की नोक, जबान का किनारा, किनारा, नोक, किनारा, ये क्या कर रहे हैं? कोई एक बताएं। किनारा, किनारा। अच्छा, आप क्या कहते हैं? किनारा, किनारा। जबान का सिरा और किनारा, उसमें नोक दाखिल होती है प्यारे बच्चे, ठीक है? जबान का सिरा और किनारा और मकाबिल का तालू। अच्छा, ये मकाबिल के तालू से क्या मुराद है? जी बताइए साइम भाई। अनियाब से रुबाई के मसूड़े। अनियाब से रुबाई तक के मसूड़े। जी आप क्या कहते हैं? आप भी यही कह रहे हैं जी। उन्होंने गलत बताया और आप भी गलत बता रहे हैं। रुबाई से सनाया, रुबाई से सनाया तक के मसूड़े, 5 पॉइंट आपने ले लिए उनसे, सुभान अल्लाह। जी रुबाई से सनाया तक के मसूड़े, अनियाब से रुबाई तक के नहीं। आपसे गलती होगी साइम भाई। 5 पॉइंट इधर चले गए हैं। कितने पॉइंट हो गए आपके? 35। इधर कितने हो गए? 25। मुकाबला सख्त हो गया है। फिर दोबारा आपसे ही सवाल होगा, बताइए कि आऊना, फिर आऊना। जी वाव साकिन से पहले जबर आ जाए क्या होता है, और वाव साकिन से पहले पेश आ जाए क्या होता है? वाव साकिन से पहले जबर आ जाए तो वाव मद्दा होता है। वाव मद्दा होता है। वाव लीन होता है। वाव लीन होता है। सोच लें, वाव लीन या वाव मद्दा? वाव लीन। वाव लीन। अच्छा, वाव साकिन से पहले जबर आए वाव लीन, वाव साकिन से पहले जबर आए वाव लीन, वाव साकिन से पहले पेश आए तो वाव लीन, वाव मद्दा, वाव मद्दा। वाव लीन और वाव मद्दा में क्या फर्क है? वाव मद्दा को एक अलिफ यानी दो हरकात के बराबर खींच के पढ़ते हैं, और वाव लीन को, लीन को बगैर खींचे बगैर झटका दिए मारूफ पढ़ते हैं। जी हाँ, वाव लीन को बगैर खींचे बगैर झटका दिए नरमी के साथ मारूफ अदा करते हैं, और वाव मद्दा को एक अलिफ खींच कर अदा करते हैं। आफ्ताब भाई ने जवाब दुरुस्त दे दिया है, सुभान अल्लाह। टीम बी ने हासिल कर लिए 35 पॉइंट और टीम ए के हैं 35 पॉइंट। मुकाबला सख्त है, मगर अब सवाल फिर टीम ए से है। बताइए टीम ए, फिरऔनुर रसूल, नून का मखरज भी बताइए, नून कहाँ से अदा होता है, नून किन हरूफ से ताल्लुक रखता है ये भी बताइए। नून जबान की नोक और अनियास से सनाए तक के मसूड़ों से अदा होता है, दांतों की जड़ से। जबान की नोक और अनियास से सनाए तक के मसूड़े या दांतों की जड़ से? जी आप क्या कहते हैं? मसूड़े। जबान का किनारा।
जबान का किनारा आपने नोक कहा, गलती हो गई है। जबान का किनारा और कहां से कहां तक? जबान का किनारा और इनियाब से सनाया तक के मसूड़े। जी, इनियाब से सनाया तक के मसूड़े, गलती हो गई है और ये पॉइंट आपके इधर चले गए हैं। प्यारे बच्चे, 10 पॉइंट फिर आपने ले लिए हैं इनसे। कितने पॉइंट हो गए आपके? 45 और आपके हैं 35। जी 35, तो आप 10 पॉइंट से फिर टीम बी आगे निकल गई। अभी पहले टीम ए आ गई थी, अब टीम बी। अब सवाल है टीम बी से, बताइए फिरऔनुर रसूल सीन का क्या मखरज है? फिरऔनुर रसूल, रा यहाँ मुशद्दद है, तो रा मुशद्दद क्या होती है? अपने हरकत के मुताबिक इसको क्या करेंगे, बारीक पढ़ेंगे, पुर पढ़ेंगे, क्या करेंगे? रा को पुर पढ़ेंगे और तशदीद वाले हर्फ को दो मरतबा पढ़ते हैं। तशदीद वाले हर्फ को दो मरतबा पढ़ते हैं, और रा मुशद्दद अपनी हरकत के ताबे होती है या नहीं? रा मुशद्ददा, रा मुशद्दद तशदीद वाली रा अपनी हरकत के ताबे होती है कि नहीं? मुश्किल सवाल है, होती है। ईजी है, होती है, होती है। जी हाँ, रा मुशद्दद जो तशदीद वाली रा होती है वो अपनी हरकत के ताबे होती है। जो उस पर हरकत होगी, जबर होगी तो पुर, पेश होगी तो पुर, जेर होगी तो रा बारीक हो जाएगी। माशाल्लाह, और जवाब आपका दुरुस्त हो चुका है। सुभान अल्लाह, मैं आवाज नहीं निकली, सुभान अल्लाह, माशाल्लाह। जी, और आगे अब टीम है, आप ही से सवाल है। रसूला, फिरऔनुर रसूला, तो सीन का मखरज तो आप बता चुके हैं क्योंकि सौद और सीन एक ही जगह से अदा होता है। तो आप बताइए लाम का मखरज क्या है, लाम कहाँ से अदा होता है? जी बताइए, लाम सोच समझ के जवाब देना है, कहीं गलती ना हो जाए, सोच लेना, जल्दबाजी नहीं करना, वरना जल्दबाजी में गलती हो जाती है, जैसे पहले भी आपसे हो चुकी है। अभी जल्दबाजी तो नहीं करनी ना, चले सोच समझ के। जबान का किनारा और दाहिक से सनाए तक के दाहिक से सनाए तक के दांतों की जड़ से अदा होता है। दांतों की जड़ या मसूड़े? दांतों की जड़। मसूड़े नहीं, आप क्या कहते हैं? मसूड़े। मसूड़े, जड़ भी वही होती है और मसूड़े भी वही होते हैं। दांतों की जड़ों में मसूड़े ही होते हैं, तो उसको मसूड़े भी कहते हैं, जड़ें भी कहते हैं। तो क्या कहना चाहिए, मसूड़े या जड़े? मसूड़े। मसूड़े, क्या कहें? मसूड़े। शाहजैन भाई, मसूड़े। साइम भाई, आप क्या कहते हैं? जड़े। जड़े भी हैं मगर मसूड़े भी हैं, ठीक है, दोनों ही हैं, ठीक है। अगर कोई मसूड़े कहता है तो आप उसको गलत नहीं कह सकते, ठीक है, याद रखना है। जबान का किनारा और दाहिक से सनाए तक के मसूड़ों से लाम अदा होता है। जवाब दुरुस्त हो गया है, मगर ये भी बताइए किन हरूफ से ताल्लुक रखता है? उर्फे तरफिया। उर्फे तरफिया, उर्फे तरफिया कितने? तीन। कौन कौन से? लाम, नून, रा। और आपने जवाब दुरुस्त दे दिया, सुभान अल्लाह, माशाल्लाह। कितने पॉइंट हो गए आपके? 55। और आपके कितने हैं टीम बी? उनके 45 है। आप उनके 45 हुए? एक वो 35 के ऐसा जो आपने सवाल पूछा था उसके 10 नंबर और बाकी वो भी मिल चुके हैं, वो सब मिल चुके हैं, वो मिल चुके हैं 45। जी 45, और आपके हैं 55। जी अभी आप ही से सवाल होगा, अब आपसे सवाल होगा, बताइए फअखदनाहु में खा कहाँ से अदा होता है? अलग के ऊपर वाले हिस्से से। अलग के ऊपर वाले हिस्से से। कितने हरूफ अदा होते हैं? दो। कौन कौन से? गाइन, खा। गाइन, खा, इनको क्या कहते हैं? हरूफ अलकिया। हरूफ अलकिया कहते हैं, जवाब दुरुस्त हो चुका है, सुभान अल्लाह। टीम ए बताइए फअखदनाहु, ज़ाल कहाँ से अदा होता है? ज़ाल का मखरज बताइए। ज़बान का सिरा और ऊपर के दांतों के अंदरूनी किनारे से। ज़बान का सिरा और ऊपर के दांतों के अंदरूनी किनारे से ज़ाल अदा होता है। अच्छा, ज़ाल किन हरूफ से ताल्लुक रखता है? हरूफ़े लिसाविया। हरूफ़े लिसाविया, माशाअल्लाह। हरूफ़े लिसाविया कितने हैं प्यारे बच्चे? तीन। कौन कौन से? वां, ज़ाल, सा। अच्छा, ये वां, ये क्या है? वां क्या है? वां, नहीं, ये वां है या वां? पर नाक में तो आवाज जाएगी ना, अभी जो गई थी, अभी आई थी ना, वां ऐसे आवाज आई थी ना, वां। तो ऐसे पढ़ना है या वां, ये पढ़ना है, कैसे पढ़ना है? सोच ले साइम भाई, सोच के जवाब दे, कैसे? अच्छा, पहले आपने गौं कैसे, किस वजह से कहा था? निकल गया था मुँह से, निकल गया तो मुँह से ही तो निकलते हैं। आप मुँह से ही बोल रहे हो, मुँह से ही बता रहे हो कि वॉ भी मुँह से ही निकला और गौं भी, ऐसे ही है। तो अभी क्या करना है, आपने ख़ास ख्याल रखना है कि नाक में नहीं ले जाना। क्या करना है? नाक में आवाज़ ना जाए। अगर आपकी आवाज़ नाक में जाती है तो ये गलत हो जाएगा,
जैसे ज़ों, अब मुंह से भी और फिर आपने नाक से भी पढ़ दिया तो गलत है। ज़ों गलत, आपने क्या पढ़ना है? ज़ों, क्या पढ़ना है? ज़ों। तो हम पढ़ते हैं जैसे सदकल्लाहुल अज़ीम, अज़ीम में ज़ों पढ़ते हैं, सही है। इसी तरह कुरान पाक में आता है मिनज़्ज़ालिमीन, तो फिर ज़ों आता है, तो ज़ों की अदायगी क्लियर करनी है, ठीक है। ये सही अच्छी तरीके से याद करना है। और आपका जवाब दुरुस्त हो चुका है, सुभान अल्लाह। टीम बी बताइए जल्दी से, क्या बताएंगे आप? हा और हमजा, ये कहाँ से अदा होते हैं? जी अखज़नाहू और अखज़ं वबीला, ये वाला हा और ये हमजा कहाँ से अदा होते हैं? हलक के नीचे वाले हिस्से से। दोनों दो हरफे सोच ले, सोच के जवाब देना है। दोनों हलक के नीचे वाले हिस्से से। अच्छा, हलक के नीचे वाले हिस्से से दो, और हलक के दरमियान वाले हिस्से से कितने? दो। दो वहां से भी, वो दो क्या कौन से हैं? ऐन हा। ऐन और हा, और हलक के ऊपर वाले हिस्से से? ग़ैन और ख़ा। अच्छा, ग़ैन और ख़ा। होंठ गोल करेंगे, होंठ गोल करेंगे, थोड़ा सा आपने किया ग़ैन ख़ा, कैसे पढ़ के बताए? ग़ैन ख़ा। अभी भी आपने गोल ग़ैन ख़ा, ग़ैन ख़ा, ग़ैन ख़ा, बगैर होंठ गोल हुए ग़ैन ख़ा, क्या पढ़ेंगे? ग़ैन ख़ा। जी माशाल्लाह, और जवाब दुरुस्त दे दिया आपने, सुभान अल्लाह। और अख़ज़ं वबीला, अख़ज़ं यहाँ पर कौन सा कायदा लगता है? अख़ज़ं, टीम ए बताएगी कौन सा है? इदगाम। जी शाहज़ैन भाई बता रहे, इदगाम अरमलून। बिला गुन्ना या माल गुन्ना? माल गुन्ना। माल गुन्ना, जवाब दुरुस्त हो गया, सुभान अल्लाह। अच्छा ये बताइए, इदगाम माल गुन्ना क्यों हुआ? ये तनवीन के आगे वाव आ गया। बता, एक शाहज़ैन भाई को बताने दे। जी तनवीन के आगे वाव आ गया, इसी वजह से इदगाम अरमलून हो गया। यानी नून साकिन तनवीन के बाद अगर वाव आ जाए, उर्फे अरमलून में से, उर्फे अरमलून कितने हैं? उर्फे अरमलून पाँच, छः। छः साइम भाई कह रहे पाँच हैं और आप कह रहे छः, किसकी बात मानूँ? आपकी बात मानूँ या साइम भाई की? आपकी बात मानूँ, साइम भाई की मान लूँ, गलती हो जाएगी? छः हो सकता है, दुरुस्त हो जाए। देखो दो छः पे भी, वो आप भी छः पे आ गए, सोच लें छः, आप गिन रहे हैं फिर भी, अभी पाँच भी कह रहे थे, पक्का आप छः पे? और शाहज़ैन भाई का जवाब दुरुस्त हो गया है, सुभान अल्लाह। प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, हुरूफ़े यरमलून छः हैं, हुरूफ़े हलकी भी छः हैं, हुरूफ़े यरमलून भी छः हैं, याद रखना है आपने, माशाल्लाह। आगे बढ़ते हैं, और आपका जवाब दुरुस्त हो चुका है, वबीला। दो ज़बर की तनवीन को अलिफ से बदलेंगे, कौन सा कायदा होगा? वफ़ बिल इब्दाल माल अलिफ। क्या करते हैं इसमें? दो ज़बर की तनवीन को अलिफ से बदल कर पढ़ेंगे, जवाब दुरुस्त दे चुके हैं आप, सुभान अल्लाह। और क्या हुआ हमारे जाज़ान भाई बताएंगे कि आज का मुकाबला टीम ए ने जीता या बी ने जीता, ये बताएंगे हमारे जाज़ान भाई, बताइए। आज का मुकाबला हमारी टीम बी जीत चुकी है, सुभान अल्लाह, माशाल्लाह। प्यारे बच्चों, अपने अगले मरहले जाने से पहले पहले आपके कुछ कॉल्स अपने प्रोग्राम में शामिल करते हैं। जी क्लास है। जी आपका जवाब दुरुस्त है, नेक्स्ट कॉल। मेरा नाम फातिमा तारिया है, मैं कराची से बात कर रही हूँ। आज मैं आपका सवाल का जवाब दूंगी तीसरे बारे में, जज़ाकल्लाहु खैर। आमीन, आपका जवाब भी दुरुस्त है, नेक्स्ट कॉल। मेरा नाम बुखिया तारिक है, मैं उमान से बात कर रही हूँ। आपके सवाल का जवाब है सूरह इखलास तीसरे पारे में है। आज मैं आपको सूरह इखलास सुनाऊंगी। अऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद वलम युलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, सदकल्लाहुल अज़ीम। माशाल्लाह, हमारी नूर फातिमा जी, प्यारी बच्ची नूर फातिमा ने सूरह इखलास सुनाया, अच्छे अंदाज से कोशिश की, मगर प्यारी बच्ची गलतियाँ हो गई हैं। एक तो आपने जो है ना अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, इसमें तौ को मोटा तो किया आपने, और मोटा करें, ठीक है, और मोटा करना है।
क्योंकि एक्स्ट्रा मोटे हरूफ में से। अच्छा आखिर में वलम यकुल्लाहु, कुल्लाहु लाम को मोटा कर दिया कुल्लाहु, और काफ़ को मोटा कर दिया, काफ़ को भी नहीं मोटा करना है, लाम को ही बारीक रखना है। वलम यकुल्लाहु कुफ्वन अहद, ठीक है, इस चीज़ का आपने ख़ास ख्याल रखना है। और फिर अच्छे अंदाज से दोबारा सुनाइएगा कभी मौका मिले तो। जी माशाल्लाह, अल्लाह पाक आपको खूब बरकतें अता फरमाए। आमीन। सुभान अल्लाह, आपका जवाब दुरुस्त है। नेक्स्ट कॉल। मैं हूँ सबीशा तौरिया शेखपुरा से। मेरे प्यारे प्यारे कारे साहब, आज मैं आपको उफे मुस्तालिया सुनाऊंगी। उफे मुस्तालिया साथ है और वो ये है खा सौद दौद तो वो वीन कौफ, इनका मजमुआ खुद पा दौतीन कईज है। जिजा कर लाओ खैरो। माशाल्लाह, आमीन आमीन आमीन। वैयाकुम, अल्लाह पाक आपको खूब बरकतें अता फरमाए। आपने अच्छे अंदाज से हुरफ़े मुस्तालिया सुनाए, उनका मजमुआ सुनाया और आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह अल्लाह माशाल्लाह। पर बच्चों, अब बढ़ेंगे हम अपने अगले मरहले जाने नाम है तवज्जो के साथ पढ़ना। जी कारी साहब। जी हाँ प्यारे बच्चों और मंदी चैनल के नाज़रीन, अब है तवज्जो के साथ पढ़ने का मरहला। तो आपने मिलकर सब ने तवज्जो के साथ ये पढ़ना है मेरे साथ मिलकर। मदनी चैनल के नाज़रीन, आपने भी पढ़ना है मिलकर। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا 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 माशाल्लाह माशाल्लाह। अब जी इस आयत को सुनाएंगे कौन? शाज़ेन भाई सुनाएंगे या कौन सुनाएंगे? कोई सुनाएंगे? नहीं सुना जा रहे, चले हम सुन लेते हैं। इस्माइल भाई आप सुना दें। فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا। अच्छा इस्माइल भाई, फ़ाख़द ना हो, ज़ाल में कलकला नहीं करना, फ़ाख़द ना हो, दोबारा पढ़िएगा। फ़ासा फ़िरऔनु रसूल फ़ाख़द ना हो अख़्ज़ा वबीला। माशाल्लाह, देखें कहते हैं ना, मन जद्दा वजदा, जो कोशिश करता है पा लेता है। आपने दुरुस्त करने की कोशिश की और आपने दुरुस्त कर लिया। सुभान अल्लाह जी। अब हदर और तरतील की तरफ जाएंगे मगर उससे पहले एक कॉल लेते हैं। मैं फातिमा तारिया मीन चनबास, मेरे प्यार प्यार कर साहब, मेरी जो कल गलती हुई थी उसको ठीक करने की कोशिश करूंगी। रब्बुल मशरिकी वल मगरिबी ला इलाहा इल्ला हुवा ला माशाल्लाह। हमारी प्यारी बच्ची फातिमा तारिया ने अपनी गलती को काफ़ी हद तक दुरुस्त कर लिया है। अब भी हल्का सा महसूस हुआ है मगर कम है, अब सही हो चुका है। और थोड़ा सा अच्छा करिएगा, क्योंकि जितना हम क्या कहते हैं ना, जितना गुड़ डालते हैं मिठास पैदा होती है, जितना उसके अंदर खूबसूरती लाएंगे तो और अच्छी, यानी कि और अच्छे हरूफ होते चले जाएंगे। माशाल्लाह बारकल्लाहु फीकुम, अल्लाह पाक आपको ढेरों ढेर खुशियाँ अता फरमाए, बरकतें अता फरमाए। आमीन आमीन। सुभानअल्लाह। नेक्स्ट कॉल। मैं उमान से बात कर रही हूँ, आपके सवाल का जवाब है सूरह इखलास तीसरे पारे में है। कायर साहिब, आज मैं आपको सूरह इखलास सुनाऊंगी। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم। ما شاء الله। प्यारी बच्ची उमान से, क्या नाम बताया इन्होंने?
उम्मान से प्यारी बच्ची ने सुनाया माशाल्लाह। अच्छा सूरह इखलास भी आपने जवाब बिल्कुल दुरुस्त दिया कि तीसवें पारे में है और सुनाई भी आपने, मगर आपने एक सांस में पढ़ने की आप कोशिश करनी थी शायद। अच्छा ये जब मिलाएंगे ना तो हमने मिलाने की सूरत में कायदा तब्दील हो जाता है, ऐसे नहीं पढ़ेंगे कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद, ऐसे नहीं। या तो आप ठहर जाएं कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद और वलम यकुल्लाहु, लाम को मोटा नहीं करना, वलम यकुल्लहु कुफुवन अहद। अच्छा एक साथ में पढ़ेंगे, कैसे पढ़ेंगे قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد। तो इस तरह से आप एक सांस में पढ़ेंगे मिला के قل هو الله أحد الله الصمد, ठीक है, इस चीज़ को मिलाने की सूरत। अगर आप वफ़ करके पढ़ेंगे तो क्या होगा, सांस, वफ़ के माना है सांस और आवाज़ को तोड़ देना, वफ़ के माना क्या है, सांस और आवाज़ को आपने ख़त्म कर देना। قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد। ما شاء الله जी, मैं क्या कहना चाह रहे हैं, इस्माइल भाई कुछ कहना चाह रहे हैं जी। कारी साहब ये जो कुल हुवल्लाहु अहद नून है या लाम पढ़ेंगे इसको, नून पढ़ते हैं इसको, इस्तेमाए साकनैन के लिहाज से नून कुतनी का कायदा है। क्या कायदा है, नून कुतनी का कायदा, जिसे हम पढ़ते हैं तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क वहुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर, और मिलाते हैं तो क्या पढ़ते हैं क़दीरुनिल्लज़ी तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क वहुवा अला कुल्लि शैइन क़दीरुनिल्लज़ी ख़लक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला वहुवल अज़ीज़ुल ग़फ़ूर। तो ये क्या है, नून कुतनी का एक कायदा है, पहले भी हम कई मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह ये अपने प्रोग्राम में बताते रहे, तो कभी आप दोबारा कोई आएगा तो इंशाल्लाह फिर बता देंगे, आज भी हमारे इस्माइल भाई ने पूछ लिया। तो ये कायदा इस तरह है अहदुन, ये अहदुन की नून है उसको ज़ेर देकर अल्लाह के नाम से मिलाते हैं, तो पढ़ते हैं कुल हुवल्लाहु अहदुनिल्लाहु समद, और इस सूरत में अल्लाह का नाम इसमें जलाल कलाम बारीक पढ़ेंगे, और जब वफ़ करेंगे कुल हुवल्लाहु अहद आगे से वफ़ करके आगे से पढ़ेंगे तो पढ़ेंगे अल्लाहु समद, इसमें जलाल अल्लाह पाक कलाम, उससे पहले ज़बर आ गया, अब पूर पढ़ेंगे। तो आगे बढ़ते हैं, अब हम बढ़ते हैं हदर और तरतील की तरफ। इस्माइल भाई उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा, और मदनी चैनल के नाज़रीन आपने भी समझने की कोशिश की होगी, यहाँ मौजूद बच्चों ने भी समझने की कोशिश की होगी, आहिस्ता आहिस्ता समझते जाएँगे और आगे बढ़ते जाएँगे। अब बढ़ते हैं हदर और तरतील की तरफ। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا ما شاء الله بڑھتے ہیں ترتیل کی طرف أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فعصى فأخذناه أخذا وبيلا
أخذا وبيلا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فأخذناه كو کھینچیں گے ٹھیک ہے اس چیز کا خاص خیال رکھنا ہے حرکت کو نہیں کھینچیں گے فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فعصى ایک مرتبہ تلقین کے ساتھ فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فعصى فرعون الرسول فأخذناه فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فأخذناه أخذا وبيلا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا صدق الله العظيم صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين ما شاء الله ہمارے بچوں نے بہت اچھے انداز سے قرآن پاک پڑھنے کی کوشش کی پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین اسی طرح آپ نے بھی کوشش کرنی ہے اچھے انداز سے پڑھنے کی اچھے انداز سے پڑھ کر سنایا کریں اور جب آپ سنانے والے بن جائیں گے تو ایک وقت آئے گا آپ آگے بڑھتے ہی چلے جائیں گے انشاءاللہ عزوجل انشاءاللہ سبحان اللہ کر صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ آپ ہمارے پروگرام اسلام فاکٹس میں تشریف لائے اللہ پاک آپ کو بار بار میٹھے میٹھے مدینے کے بعد آپ حاضر نصیب فرمائے آمین آمین پیارے بچوں آپ بڑھیں گے ہم اپنے اگلے سگمنٹ جانب اس کا نام ہے بچوں کی محفل نام Islam for kids, for kids. Islam for kids. پیارے بچوں ہم کا سیگمنٹ بچوں کی محفل ناد میں آئیے ہم عبید بھائی سے ایک کلام سنتے ہیں جو عبید بھائی
صلوا على الحبيب صلى الله تعالى عليه وسلم. آئی پھر یاد مدینے کی رولانے کے لیے آئی پھر یاد مدینے کی رولانے کے لیے ہاں آئی پھر یاد مدینے کی رولانے کے لیے آئی پھر یاد مدینے کی رولانے کے لیے آئی پھر یاد مدینے کی رولانے کے لیے تڑپ اٹھا ہے در بار میں جانے کے لیے دل تڑپ اٹھا ہے میرا دل تڑپ اٹھا ہے در بار میں جانے کے لیے آئی پھر رولانے کے لیے میرے لجوال نے رسوا نہ کبھی ہونے دیا میرے لجوال نے رسوا نہ کبھی ہونے دیا جب پکارا ہاں جب پکارا انہیں آئے ہیں بچانے کے لیے جب پکارا پکارا جب پکارا انہیں آئے ہیں بچانے سن لیجئے میری فریاد کو ارے کون گئے جو کہ سنے تیرے سوا میری پکار جب پکارا پکارا جب پکارا پکارا جب پکارا جب پکارا انہیں آ بچانے کے لیے آئے پھر یاد مدینے کی رولانے کے لیے غم نہیں چھوڑ دے اڑ دے یہ سارا زمانہ مجھ کو چھوڑ دے سارا زمانہ مجھ کو میرے آقا آقا میرے آقا تو ہے سینے سے لگانے کے لیے زمانہ چھوٹ جائے روٹ جائے کچھ نہیں پرواہ پر نہ چھوٹے ہاتھ سے دامن تمہارا یا رسول اللہ میرے آقا آقا میرے آقا مدینے والے آقا میرے آقا ہو زلف والے آقا میرے آقا تو ہے سینے سے لگانے کے لیے ہاں آئے پھر یاد مدینے کی رولانے
फिदाउर रहमान भाई से एक कलाम सुनते हैं। जी फिदाउर रहमान भाई। मेरे दीदार मुश्ताक है हर नजर, मेरे दीदार मुश्ताक है सरकार आ
شو باغ ارم ہر جگہ پڑ چکے تو ایک بار اپنے غلاموں کے گھر اب تو ایک بار اپنے غلاموں کے گھر دونوں عالم کے سرکار آ جائیے دونوں عالم کے سرکار ارشد اکیلا کفن پوش ہے شام غربت ہے اور شہر خاموش ہے ایک ارشد اکیلا کفن پوش ہے بچوں آئیے اپنے پروگرام میں کچھ کال شامل کرتے ہیں جی میرا نام فہد میرے پیارے پیارے عبید بھائی مجھے یہ کلام سنا دے سرکار توجہ فرمائے جی عبید بھائی
हाजिर है दरे दौलत पे गदा सरकार तवज्जो फरमाए सरकार तवज्जो फरमाए सरकार तवज्जो फरमाए मोहताज नजर पहले बच्चों अब बढ़ते हैं मत में पहले राम के जानिब का नाम है एक क्लास एक शेर यह है बजर राम तो आप दोनों टीमें इसराम के लिए तैयार हैं चले दोनों टीम अपनी बजर चेक कर लें चले दोनों टीमों की बजर बजी है अब अपना राम शुरू करते हैं मेरा पहला वर्ड है बंदा जी टीम बी बंदा मिलने को गरीब हजरत का दिल गया बंदा मिलने को गरीब हजरत का दिल गया लमाए बातें में घूमने हजरत जलवाए जाहिर गया मेरा अगला वर्ड है कौन है जी टीम बी कौन ने बनाए गई सरकार की खातिर कौन ने की खातिर तुम्हें सरकार वर्ड है तैबा जी टीम ए तैबा से चल दोबारा करते हैं मेरा अगला वर्ड है लुत्फ
दोनों ने साथ बजाइए। चले मैं लफ्ज चेंज करता हूँ, अगला लफ्ज है हश्र। जी टिम्बी, हश्र। हश्र में खुद को जो देखूंगा बिखर जाऊंगा, हश्र में से जुड़ी बेहतर हो ये लगद में उतर जाऊंगा, बेहतर हो बेहतर बेहतर हो हमारे स्नान में टीम भी जीत चुकी है। सुभान अल्लाह। आइए हम सैयद हमजा भाई से एक कलाम सुनते हैं। जी सैयद हमजा भाई। सवर गए तो जवान उसके सवर गए
आखिरत में खुशी रही सल्लु अलैहि व आलिही सल्लु अलैहि व आलिही मुझे या नबी तेरी दीद गो तेरी दीद गो मेरी दीद गो मुझे या नबी तेरी दीद गो तेरी दीद गो मेरी दीद गो तुझे जिसने देखा गजान सारे बार उसे फिर भी तृष्णा ले रही सल्लु अलैहि व आलिही सल्लु अलैहि व आलिही दुआएं दिली रही सल्लु अलैहि व आलिही सल्लु अलैहि व आलिही सल्लु अलैहि व आलिही सुभान अल्लाह माशा अल्लाह। अच्छा हमजा भाई आपने एक शेर में पढ़ा जिसने तुझे देखा हजार बार तुझे जिसने देखा हजार बार उसे फिर भी तश्ना लबी रही। जी आपका जवाब दुरुस्त है सुभान अल्लाह। जी प्यारे बच्चों आइए हम इस्माइल भाई से एक कलाम सुनते हैं। जी इस्माइल भाई शगद से भी मीठा सर का का मदीना अत्ता
सरकार का मदीना। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह। मैंने जो आज का सवाल किया था उसका जवाब है तीसवें पारे में। इसी के साथ हमारे इस प्रोग्राम इस्लाम फॉर किड्स का वक्त इख्तिताम तक पहुंचा। इंशाल्लाह हम आपसे मिलेंगे अपने अगले एपिसोड में। तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए, अपना बहुत सारा ख्याल रखें, हमें दुआ में याद रखिएगा। किड्स मदनी चैनल देखते रहिए। सल्लु अला हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व सल्लम। इस्लाम फॉर किड्स, फॉर किड्स। आओ बच्चों, इस्लाम फॉर किड्स, फॉर किड्स। आओ बच्चों, सीखे इस किड्स को, सीखे इस किड्स। इस्लाम फॉर किड्स, बच्चों का मदनी चैनल।